पे ट्रेन रुक गई, चल बाहर से दुष्टन खाने भैया चलते और दीदी आजा, कहीं बहुत घूमने गए याद हैं। रखियो, सिर्फ ओ 5 भाई मिनट ट्रेन रुकेगी। से हाँ, उतर हाँ, के पता कह है, रहे हैं ये बता तू क्या कि लेने ट्रेन जा रहा है? तू बता में क्या लूं? एक काम कर, तू मेरे लिए बैठ जा, बस तू 5 खुद ले मिनट ले। के लिए अभी ट्रेन आया। रुकेगी। ओ भैया कुछ ओए, ले ट्रेन रहे का पहला हैं। हॉर्न स्टार्ट ओ हो गया, भाई मैं जा रही दीदी हूँ, कह रही है फटाफट ट्रेन अरे खुलने टेंशन वाली है। भैया एक पैकेज दे रहा भैया हूँ, कह रहे हैं और अभी भी नहीं दे दो। खुलेगी। ओ भाई कुछ ले रहे हैं, अरे कुछ ले रहे हैं। कहाँ क्या रह ले रहे हो गए? भाई? ट्रेन तो चलने लगा। भैया ट्रेन जल्दी चलने दो। लगा भाई। ट्रेन चल दुष्टन पड़ी। भैया तो फंस गए भाई, फंस गए। कैसे चढ़ेंगे? भैया और दीदी चिल्ला रही है भाई, आवाज मार रही है, आ जाओ आ जाओ। भाई अरे कोल्ड ड्रिंक लिया है भाई। अब देखो पहुंच पाते हैं कि नहीं, ट्रेन में चढ़ जल्दी पाते हैं आ कि नहीं। जाओ। ब्रेड पकौड़ा भी लिए हैं, देखो चढ़ते हैं कि नहीं चढ़ते हैं। क्या ओ करूं? भाई ट्रेन तो छूट गया लगता दुष्टन है ये भाई से। प्लेटफॉर्म पर ही रह गया। ट्रेन तो गाइस अब छूट उसे गया आप ही भाई, बचा दीदी सकते हो। तो छूट जल्दी से गई चलो, अकेला। सब्सक्राइब